गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज हम है ना रिव्यू करने वाले एक चीज़ का। उससे पहले मैं आपको बता दूं कितना सुनहरा मौसम है। बाहर बरसात गिर रही है और कल यहाँ पे बहुत ज़ोर की बरसात गिरी थी। सब जगह पानी भर गया था। तो मैंने सोचा कि यार सब जगह पानी भर गया है तो हमारी सोसाइटी में भी भर गया है, तो अब है ना कुछ तो करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी गाड़ी है लो ग्राउंड क्लियरेंस वाली। तो उसके लिए मैंने एक चीज़ मंगाई है, वो भी बुढ़मो से क्या मतलब कि चीज़ मंगाई नहीं है, मुझे आई गई है नेक्सा की ओर से। ये हमने 2018 में गाड़ी ली और 2022 में मैं वो है ना पूरे है ना 18 मार्च को ली हमने कार 2018 में। और 2022 आज कौन सी जून है? आज 11 जुलाई है। और आज मैं इस पैकेज को अनबॉक्स करने वाला हूँ। इसके अंदर है एक वैक्यूम क्लीनर जो हमें नेक्सा की ओर से एसेसरीज में मिला था। तो चलो अब इसे अनबॉक्स करते हैं। पैकिंग देख सकते हो, बहुत अच्छा पैकिंग लग रहा है। पर मेरी एक शिकायत है कि ये सेलो टेप पन्नी में दिखती है, वो मुझे बहुत खटक रहा है। और भी इस साइड से भी अनबॉक्स करना ही पड़ेगा। पन्नी फटनी नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे आगे भी चीज़ें ये रखना है, मतलब ऊपर ये आगे भी रखना है, मुझे तोड़ना नहीं है। और ये सेलो टेप चिपकी तो चिपक गई एक बार, वही सीन हुआ है अभी मेरे साथ। ये यहाँ से कट आउट कर दिया इसका। ये निकल गया। ये यहाँ से भी कट हो गया। इसका पैकिंग देखो, मुझे है ना ये आपको वीडियो में कम टाइम दिख रहा होगा, पर मुझे ये पैकिंग को अनबॉक्स करने में आधा घंटा लगा, क्योंकि इतना तगड़ा पैकिंग दिया गया है इसमें। ये सेलो टेप को फेंक डालो यहाँ पे। ये निकाला, अरे बाप रे, इसके बाद और एक पैकिंग है। ये आ गया है हमारा वैक्यूम क्लीनर का बॉक्स। ये देख सकते हो, मारुति का लोगो AG लिखा हुआ है उसके बाद में। और ये मुझे इसका मतलब पता नहीं है, ये जो AG है ना, AG मारुति के लोगो के बाद, वो आप बताओ पहले। अब इसे अनबॉक्स करा जाए। 4 साल से किया नहीं है, बहुत धूल वाला होगा। इसे भी मुझे ये बॉक्स को अनबॉक्स करने में भी 5 मिनट का समय तो लगा, क्योंकि इतना टाइट बंद कर रखा है और बॉक्स बढ़िया है। देख सकते हो कितनी धूल जमा हो पड़ी है। और अब आपके पास है ना 35 मिनट्स के बाद आपके पास आ जाता है आपका ये सुजुकी का वैक्यूम क्लीनर। साथ में 2 मोल्ड्स है और स्क्रैचेस पड़ रखे इस पर, क्योंकि मैंने बहुत सालों से इसे खोला नहीं है। चलो मैं अब अंदर जाके एक नैपकिन लेके आता हूँ। तब तक आप क्या करना है वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर। हाँ, तो ये लेके आ गए हम हमारा बनियान, जिससे हम इसे क्लीन करेंगे। ये निकल गई पूरी वायर इतनी बड़ी, और ये वाटरप्रूफ है, पहली बात ही बता दूँ मैं आपको। और ये कभी भी यूज़ नहीं किया गया है। आज है ना मैं मेला साफ़ कर रहा था, तो मुझे है ना कुछ दिखा,
ये पैक था। तो मैंने बोला कि यार ये मिस्टीरियस चीज़ क्या है। बाद में मैंने बहुत सोचा कि क्या हो सकती है। फिर मुझे इस पे ये ऐसा प्लास्टिक था ना, इसलिए पता चल गया कि ऐसा तो एक ही चीज़ दे सकती है, कार की कंपनी। और कार की कंपनी दे सकती है, और मेरे पास तो खाली एक ही कार है, वो है बलेनो इस हाउस में। ये देख सकते हो पूरा मिट्टी वाला, और ये रिमूवेबल है। और ये इसका फ़िल्टर टाइप कुछ भी बोल दो आप, ये कुछ ऐसा दिखता है, पूरा मिट्टी मिट्टी सा हो गया है। यहाँ पर रख देते हैं। ये कुछ ऐसा, इसको प्रेस करेंगे तो वो अलग हो जाएगा, इसको प्रेस करेंगे तो वो अलग हो जाएगा, वैसा वाला सीन है। और दूसरे के अंदर जालियाँ जम गई है। और ये देखो गाइस, ये यहाँ से ऑन ऑफ का एक ब्लैक स्विच दिया गया है। ये ऊपर का मैं दबाऊंगा ना तो ये अलग हो जाएगा। और ऐसे भी आपको साफ़ करना हो तो आप कर सकते हो, पर आपका वैक्यूम क्लीनर बिगड़ सकता है। मैं तो ज़्यादा आपको वो वाला ही साफ़ करने के लिए बोलूँगा। अगर आपके पास एंड में कोई प्रोविज़न बचता नहीं है तभी आप ये वैक्यूम क्लीनर को यूज़ करना। उससे पहले आप है ना, कोई भी जैसे कि कोई लोकल कार वाला भी हो ना, उसके पास भी जा सकते हो। पर आपको माइक्रोफाइबर के क्लॉथ से है ना वो क्लीन कराने का है आपकी कार को, वरना आपकी कार को बहुत नुकसान पहुंच सकता है, आपकी कार की बॉडी शेल को। इसलिए आप कृपया करके वो वाला ही क्लॉथ यूज़ करें, माइक्रोफाइबर वाला, जिससे आपकी कार की बॉडी का पेंट सेफ रहे। ये देख सकते हो कितनी मिट्टी जम रखी है इसके अंदर, होगी ना, इतने साल से खोला ही नहीं है मैंने एक्चुअल में। तो बोलूँ तो दूसरे 2 वैक्यूम क्लीनर पड़े थे तो अभी तक चलाते गए। आज बारिश का मौसम था, पता था कि गाड़ी में पानी भर गया है, तो वो वैक्यूम क्लीनर आज अनफॉर्चुनेटली काम नहीं कर रहे थे। तो करना क्या, ये वैक्यूम क्लीनर ले आए। ये देख सकते हो ये। और ये आपको घर में काम नहीं आएगा, वरना कुछ लोग तो क्या कहेंगे, अरे कैसा यूट्यूबर है तू, तो आधी या अधूरी इंफॉर्मेशन देता है, ये तो घर में वो विंडोज़ साफ़ करने के लिए काम ही नहीं आ रहा है। पर असल में इसका काम वो नहीं है, इसका काम है कि ये कार के जो सॉकेट है ना, चार्जिंग सॉकेट 12V में ही चलता है। अगर आपकी कोई बड़ी कार हो या फिर कोई महंगी कार हो, उसमें ये नहीं चल सकता है गाइस, कुछ ऐसा है। और इसको आप जब रखोगे तो कुछ इस प्रकार, मैंने वीडियो देखा था इसका एक, जब हमने लिया था कार को, तब ये कुछ ऐसे फिट हो जाता है और अंदर डाल सकते हैं हम। और अभी पहले बाद में ना मैंने इसको ओपन किया तो इसके अंदर से ये सब निकला। तो इसमें प्रॉपर रबर की ग्रिप बनाई गई है, इसलिए आपको ये देखो ये क्वालिटी देती है मारुति। अभी तक बॉक्स खोला भी नहीं, और ये देखो ये मिट्टी नहीं है, मैंने यहाँ पे साफ किया, ये देखो सूख जाएगा, बाद में मैं आपको दिखा रहा हूँ। मारुति ऐसी क्वालिटी देती है कि खोले बिना ही अपना बिगड़ा हुआ आता है। वेरी पुअर मैं बोल नेक्सा को तो चलता है। ये अभी हमारा वैक्यूम यहाँ से देखो ये साफ़ किया, पूरा स्क्रैचेस वाला है पूरा। हमें लगा कि अच्छा है, हमने ट्रस्ट करके ले लिया नेक्सा से, पर ये तो हमारे पे ही भारी हो गया। चलो अब है ना, इसको टेस्ट तो अभी नहीं कर सकते क्योंकि बाहर बहुत ही ज़ोर की बरसात हो रही है। पहले आपके लिए ऐसे एसी बिना बैठ या पंखे बिना बैठ के है ना बहुत तकलीफ़ होती थी वीडियो बनाने के लिए, पर अब है ना आराम से बैठ पाते हैं बिना पंखे के भी। यहाँ पे ये आप देख सकते हो इतना लंबा हो जाता है, कुछ ये 30 सेंटीमीटर का होगा, क्योंकि ये इतना बड़ा है कि मेरी वो स्केल भी छोटी हो जाएगी इसके सामने। ये ऐसे ऐसे इसका मैं आपको क्लीनिंग का दिखा देता हूँ कैसे आप कर सकते हो। ये समझ लो कि ये आपकी कार का डैशबोर्ड है। तो यहाँ से मैंने पावर का बटन ऐसे दबाया और ये
करके साफ होएगा। और ये देख सकते हैं, ऐसे आप कर सकते हो। कुछ इस प्रकार से ये वर्क करता है। चलो ये अब निकाल देते हैं। मुझे मन हुआ कि आज मेरे कार का डैशबोर्ड चमक नहीं रहा है, थोड़ा चमकाना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये ब्रश भी मिलता है, पर मैं कहूँगा तब तक तो आप ये ब्रश यूज़ ही ना करो, क्योंकि इसके जो ये बढ़िया नहीं है ब्रश। ये जो होता है ना, क्या वो होता है, आप मुझे कमेंट करके बताना। ये ऐसे रब करेंगे तो भी हाथ में इन्फेक्शन हो सकता है, और ये आपकी कार के डैशबोर्ड के लिए बहुत गंदा आप बोल सकते हो, क्योंकि इसके अंदर इतने पॉइंटेड वो है फाइबर्स के। मैं तो आपको नहीं के बराबर ही रेकमेंड करूँगा। अगर आपको है ना इसे यूज़ ही करना हो तो एक ऐसा क्लॉथ लेके करो। ये देखो, ये मेरा माइक्रोफाइबर है असल में। तो मैंने ये माइक्रोफाइबर वाला क्लॉथ को यहाँ पे इसके साथ फिट कर दिया, और ये हो गया सच्ची में फिट। और बाद में मैं होता है इजीली। और अगर मुझे इन दोनों का अभी यूज़ नहीं करना है तो मैं ये नॉर्मल वैक्यूम एरिया से कर सकता हूँ ऐसे। और फर्स्ट और लास्ट बात ये बोलना चाहता हूँ, ये देख सकते हो यहाँ पे आपको एक रेड लाइट अगर हो तो ही आप है ना इसे यूज़ करना। अगर नहीं आ रही हो तो नहीं। गाइज ये है ना बाद में ये ऐसे दब नहीं रहा है। ये लाल लाइट के बिना यूज़ मत करना, क्योंकि वो आपका सॉकेट बिगड़ा हुआ आएगा, क्योंकि ये बिगड़ा हुआ नहीं आ सकता। और इसमें ड्यूअल वायर दी गई है। वाह, कुछ छोटे छोटे एलिमेंट ऐसे मारुति दे देती है जो दिल को छू लेते हैं। जैसे कि बलेनो है मेरे पास, उसमें है ना ये पूरा एक बॉक्स जो आगे का बोलते हैं, जिसमें आप कॉइन रख सकते हो, की रख सकते हो, कुछ भी रख सकते हो। उसकी ट्रे रिमूव हो सकती है और बड़ा आपको स्पेस मिल सकता है, छोटा मिल सकता है, ऐसा आप कर सकते हो उसमें। और ये मारुति का मुझे बहुत डिसअपॉइंटमेंट मुझे दे दिया इसने, तो अब से मैं लूँगा ही नहीं मारुति की गाड़ियाँ। ये देखो, ये आपको दिखा रहा हूँ, ये मेरा हाथ है, उसके पास ये ब्लू ब्लू है ना, ये इतने लो चीप क्वालिटी का है कि मैं स्ट्रेच करूँगा ना टूट जाएगा, इसलिए मेरे को नहीं करना। और मैं इसको रिमूव भी कर सकता हूँ मेरे हाथ से, बहुत गंदा है। और यहाँ पे ये देख सकते हो कैसा प्लास्टिक गिर दिया गया है, पूरा ये प्लास्टिक पे भी स्क्रैचेस है। बांस सी एक अंदर से गंदी सी बांस आती हो ना, वैसी बांस आ रही है। यहाँ पे भी थर्मोकोल का यूज़ किया गया है साइड से, आप देखोगे तो। और ये जो फिल्टर है इसमें भी ये आपको वीडियो में दिख रहा होगा कि ये बहुत अच्छी क्वालिटी का है, पर ये कोई अच्छी क्वालिटी का नहीं है। ये देखो रिमूव हो गया, और इसके बदले ये देखो ये भी मैंने हाथ से रिमूव कर दिया और मुझे ये भी रख दिया। और ये देखो फिल्टर ऐसी कुछ क्वालिटी है, मुड़ जाता है। और ये भी कुछ ठीक क्वालिटी का नहीं है, ये मुड़ रहा है, ये भी मुड़ रहा है। मारुति को क्या सूझा कि यहाँ पे वो सेफ्टी के लिए वो दे दे। और मेरे पास बलेनो है। हमने हमारी लाइफ की ये बड़ी गलती कर दी, मतलब कि गलती तो नहीं, पर मारुति ने उसकी लाइफ की बड़ी गलती कर दी, ऐसा बोलो। क्योंकि उसने जो बीच की जो गाड़ियाँ निकलती वो इतनी वो है ना, इतनी वो क्या बोलूँ आपको, नाजुक बनाई थी कि उसको एक बच्चा भी, जैसे कि मैं है ना, उसका वो पावर विंडो और साइड का डोर पे लगा हुआ आता है ना, उसको मैं पैर से ऊंचा कर डालता हूँ। एक बार तो क्या हुआ पता है, सीट पूरी की पूरी ऐसे निकल गई पीछे की। और दूसरा कि उसका पार्सल ट्रे का भी वो निकल जाता है, वो तो
4 बार हम चेंज करा सके, पर अभी तक कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं मिला। ऐसा है प्रॉब्लम मारुति में। और गाइज मैंने है ना देखी नई ब्रीज़ा मारुति की 2022 की। अगर आप एक मैट पार्ट लवर हो तो वो आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए बेस्ट कार रहेगी। अगर आपको ग्लॉसी पार्ट ज़्यादा पसंद है मेरी तरह, तो आपके लिए तो वो बहुत गंदी कार लगेगी। मैंने भी कल देखी, बहुत गंदी लग रही है, और वो भी आमने सामने से देखी गाइस, इसलिए बहुत ही गंदी लगने लगी है। और अब नई बलेनो भी मैंने देखी। नई बलेनो तो है ना मैट में नहीं है, वो ग्लॉस अलाइनमेंट ज़्यादा है उसमें। अगर आपको मैट में वो करानी हो तो आप मैट पीपीएफ भी करा सकते हो उस पर। इसलिए ऐसी सारी छोटी छोटी और अनोखी जानकारियों के लिए मेरा चैनल सहद दोषी व्लॉग्स को सब्सक्राइब करें। और है ना ये आपने सब्सक्राइब कर दिया ये चैनल को, आपके लिए 15 दिन ही है। 15 दिन के बाद ये चैनल का नाम ही बदल जाएगा, इसलिए जल्दी से जाके ये चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक्स भी कर लेना हमारे लिए नहीं तो मारुति के लिए। जिन लोग के पास सुजुकी और मारुति की कार है वो लोग लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कर देना ये वीडियो को, समझ गए। और ये ऐसे भी जुड़ सकते हैं, और पर इसमें प्रॉब्लम क्या है पता है, ये दबाना पड़ता है और ये इतनी अच्छी क्वालिटी का भी नहीं है। आप देखो, मैंने देखा मेरे पास जो नियोज है उसका भी मैंने देखा और इसका देखा। नियोज का प्लास्टिक का देखो, वो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसका वैक्यूम क्लीनर इतना वो है क्या, सॉफ्ट है, उसमें इतने तकलीफ़ें नहीं आती है जितनी ये अपने नेक्सा के वैक्यूम क्लीनर में आती है। ये पूरा वैक्यूम क्लीनर का पूरा ही सॉफ्ट में दिया गया। और उसका आप मारुति को कुछ Hyundai से सीखना चाहिए कि देखो Hyundai ने पहले से ही एयर प्योरीफायर और कवर और बहुत सारी चीज़ें फ्री में दी। वहाँ ही मारुति ने कितनी सारी चीज़ें, वही चीज़ें उससे भी चीप क्वालिटी की है ना, उससे भी ज़्यादा दाम में दे दी और Hyundai ने फ्री में दे दी। आप देख सकते हो कितना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और Hyundai में और ये मारुति में से हमको लेना पड़ा था। और है ना, कुछ लोग सोचेंगे कि वो मेरी नियोज ये क्या मैगन स्पोर्ट्स मॉडल थी या फिर एक्स्ट्रा थी, उसके लिए है। तो गाइस ये वैक्यूम क्लीनर बहुत ही लो क्वालिटी का है। Hyundai से सीखो कुछ मारुति। पानी से ही पूरा दिन साफ करेंगे तभी जाएगा ये। मारुति तो एक नंबर, मैं कभी भी लेना नहीं पसंद करूँगा और किसी को सजेस्ट भी नहीं करूँगा। बाय।